तो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर टेक्निकल धीरज। तो दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे बोया BY-M1 माइक अनबॉक्सिंग और उसका रिव्यू, उसके साथ में क्या क्या मिलता है। तो आज आओ गाइस, दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों, अब इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी पैकिंग में मुझे ये मिला है। इसको हम फाड़ देते हैं। तो दोस्तों, इसके अंदर से हमें ये मिला और इसको हम फेंक देते हैं। आप देख सकते हैं एक और अंदर से पॉलीथीन की लेयर लगी हुई है और इसके अंदर हमें मिलता है बोया का माइक। आप देख सकते हैं इस पर क्या लिखा हुआ है, बोया ब्रांडिंग लवेंसर माइक्रोफोन माइक्रो ग्रेविट। बोया की ब्रांडिंग, मॉडल नंबर BY-M1। तो दोस्तों, इसके बैक साइड में भी देखते हैं, यहाँ हमें इसका फ़ोटो भी दिखता है और इसका बैक साइड देखते हैं। इसके स्पेसिफिकेशन लिखे हुए हैं। फ्यूचर इसके क्लिप ऑन माइक फॉर स्मार्टफोन, DSLR, कैमकॉर्डर। इसका उपयोग हम DSLR में भी कर सकते हैं, कैमकॉर्डर में भी कर सकते हैं, ऑडियो रिकॉर्ड PC में भी कर सकते हैं, एक्सेट्रा इत्यादि चीज़ों में कर सकते हैं। ओमनी डायरेक्शनल कंडेंसर माइक्रोफोन, हाई क्वालिटी कंडेंसर इज आइडियल फॉर वीडियो यूज, लो हैंडलिंग नॉइज, इंक्लूड लेपल क्लिप, LR, फॉस्फो बैटरी, फोम, विंड स्क्रीन, 1/4 अडेप्टर। ये इसके स्पेसिफिकेशन लिखे हुए हैं। बैटरी टाइप है इसमें LR44। दोस्तों, इसका वेट है 2.5 ग्राम। पावर मॉड्यूल है 18G। आप इस पे भी देख सकते हैं, यहाँ भी लिखा हुआ है फॉर स्मार्टफोन, कैमकॉर्डर और DSLR, ऑडियो रिकॉर्ड्स और PC। दोस्तों, आप देख रहे हैं बोया प्रो ऑडियो सीरीज का BY-M1 माइक। अब करते हैं इसके डिब्बे को खोलते हैं और करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। देखते हैं इसके अंदर क्या मिलता है। ओह, ये अच्छा सा ब्लैक एक बैग मिलता है अच्छा सा, और इसके अंदर बहुत सारी एक ये बुकलेट मिलती है। इसके स्पेसिफिकेशन इसमें लिखे हुए हैं, आप देखें स्पेसिफिकेशंस। बोया यूनिवर्सल लवेंसर माइक्रोफोन BY-M1, और इसका एक फ़ोटो भी दिया हुआ है। ये इसका इंट्रोडक्शन, मैन फ्यूचर। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अगर आपको पढ़ना है तो। अब
अब देखते हैं बैग के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। ये माइक्रोफोन कंडेंसर और ये 20 फुट की इसकी केबल। इस पर बोया की ब्रांडिंग है। ये इसका माइक्रोफोन कॉलर पे लगाने के लिए आप देख सकते हैं। ये इसका माइक्रोफोन, ये कंडेंसर इसका, ये कैमरा के लिए स्विच ऑन हो गया, ऑफ स्मार्टफोन के लिए ऑफ, कैमरा और स्मार्टफोन ऑफ में स्मार्टफोन। यहाँ बोया की ब्रांडिंग भी है इस पर। और दोस्तों इसको खोलते हैं। आप देख सकते हैं बैटरी लगाने के लिए बहुत अच्छी जगह दी हुई है। कवर से ये कवर हो जाती है। यहाँ पे बैटरी लगानी है तब DSLR का प्रयोग करें, तब फ़ोन के लिए बैटरी को नहीं लगाना है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और दोस्तों देखते हैं इसमें क्या क्या मिलता है इसके साथ। पॉलीथिन को खोलते हैं। आप देख सकते हैं एक जैक भी मिला है हमें DSLR के लिए। बहुत से दोस्तों को पता ही नहीं होता ये किस काम आता है। तब आप DSLR का प्रयोग करें तब के लिए है ये क्लिप है माइक को कॉलर पे लगाने के लिए। और ये इसका एक कवर है माइक का नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए। तब भी हवा चलती है ये नॉइज़ कैंसिलेशन करता है। ये माइक के ऊपर लगाने के लिए इसको यहाँ लगाते हैं। आपको दिखाता हूँ मैं इस तरीके से। इस तरीके से हमारा माइक रेडी है। और इसके साथ में एक हमें मिलता है ये बैटरी, 1.5 वोल्ट का बैटरी। और ये क्लिप ये यहाँ कॉलर पे लगाने के लिए होता है इस तरीके से। माइक को इससे अटैच कैसे करते हैं इस तरीके से। इस तरीके से। तो दोस्तों ये हमने आपको लगा के दिखा दिया। अब इसको यूज करके भी दिखाएंगे
मेरे चैनल पर बने रहने के लिए आपका धन्यवाद, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और लाइक और शेयर। धन्यवाद दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।